ये देखो भाइयों, इंजन के अंदर जो साउंड आ रही है अलग सी आ रही है कुछ। मेरी कार खुल चुकी है 85,838 किलोमीटर, लगभग 86,000 चल चुकी है। इसका अगर कोई सॉल्यूशन है तो आप मेरे को ज़रूर बताएं भाइयों। बाकी अगर मेरे को कुछ मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा कैसे हुआ तैयार ये। मेरे आवाज़ फैन बैंड में आ रही है कार के। देख लेना भाइयों ये आवाज़। अलग सी आवाज़ आ रही है पूरी कार में। आपको मैं बोनेट खोल के दिखाता हूँ। रेटर में कोई आवाज़ नहीं है, रेटर का पंख फैन अभी ऑफ है, सारी आवाज़ इधर से आ रही है।